फाइनली आज था 28 दिसंबर। तो आज हम लाइब्रेरी गए थे। लाइब्रेरी से आने के बाद लाइब्रेरी में जो पढ़ा किए थे वही किए, बाकी तो कुछ किए नहीं। वहाँ से PSSC के थ्रू जो सेलेक्ट हुआ है ना, श्रम संसाधन विभाग का, वो लोग वहाँ पर आके कुछ हम लोग सलाह दे रहे थे कि बाबू तुमको कोई दिक्कत होगा तो बोलना। हम लोग भी इसी के थ्रू सेलेक्ट हो गया है। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही था। फाइनली मैं सो के उठ रहा हूँ। 5:40 हो रहा है। आज 28 दिसंबर। मैं अब सो के उठ रहा हूँ। मैं उठ गया हूँ, पानी वानी पी के मैं जाऊँगा बाथरूम। तो पानी वानी पूरा ख़त्म है, फिर जा रहा हूँ बाथरूम। मैंने गेट खोले, मैं जा रहा हूँ बाथरूम। फाइनली मैं फ्रेश होकर तैयार हो गया हूँ। टाइम की बात कर ले तो 5:57 कहाँ गया टाइम? 5:57 हो रहा है। मैं अब जाऊँगा रनिंग करने के लिए। जूता पहन के मैं तैयार हो गया हूँ। मैं अब जा रहा हूँ रनिंग करने के लिए। आज तो 28 दिसंबर हो गया है। 3 दिन के बाद तो पूरा बाल मेरा ख़त्म हो जाएगा। 1 तारीख पर हम ये बाल टगला हो जाएगा, जो कि हमारे चैनल के नाम से ही है। तो होना तो पड़ेगा। मैं जा रहा हूँ रनिंग करने के लिए। फ़िलहाल टाइम की बात करें तो 5:58 थोड़ा। मैं अब जा रहा हूँ रनिंग करने के लिए। चश्मा मैं यहाँ पर रखता हूँ। अब जा रहा हूँ रनिंग करने। यहाँ ये मैं ताला खोल रहा हूँ। खुल जा, खुल गया। मैं फिर से रूम आ गया हूँ। तो स्वेटर मैंने पहन लिया। बाहर बहुत ज़्यादा हवा चल रहा है, तो स्वेटर पहन के मैं जा रहा हूँ रनिंग करने के लिए। फिर से लगा देता हूँ। टाइम के बाद 6:01 हो रहा है। मैं जा रहा हूँ रनिंग करने के लिए। रोज़ की तरह आज भी निकल गया। दया करो माँ, दया करो, अब तो मुझ पर दया करो। निकल गया। ये रही चित्रकूट मंदिर लोफड़ में। ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा हो रहा है बाल उल के लेके, कि 1 साल बिना बाल का मैं कैसे रहूँगा। जो ट्रांसफार्मर के पीछे आ गया, मैं यहीं से दौड़ना स्टार्ट करूँगा। रोज़ की तरह आज भी ट्रांसफार्मर स्टार्ट है, जो कि आवाज़ कर रहा है। ये मैंने पतन की धरती को मेरा दौड़ स्टार्ट। मैं दौड़ रहा हूँ। हवा बहुत ज़्यादा चल रहा है, लेकिन ठंडा है, तो मैंने जाके स्वेटर पहन लिए थे। मैं अपना वीडियो बंद करता हूँ। मैं भी दौड़ रहा हूँ। रोज़ मैं यही गेट से निकलता हूँ, से एग्जिट होता हूँ। यही वो गेट है। मैं भी दौड़ रहा हूँ।
दौड़ रहा हूँ। टाइम के बाद के 6:08 हो रहा है, पुलिस लाइन के रोड पे। फाइनली आ गया कुंवर सिंह चौक पे। फाइनली आ गया ITI ग्राउंड में। मैं दौड़ रहा हूँ। फाइनली मैं दौड़ रहा हूँ ग्राउंड में। मैं निकल रहा हूँ, एग्जिट पॉइंट पे आ गया। कंप्लीट हो गया। अब मैं बढ़ूँगा अपने रूम की ओर। टाइम की बात करें तो 6:15 हो रहा है। मैं जा रहा हूँ अपने रूम पे। फाइनली मेरा टूर कंप्लीट हो गया। मैं जा रहा हूँ अपने रूम पे। 6:15 हो रहा है। आज है कुछ पहले आए। मैं जा रहा हूँ अपने रूम पे रनिंग करके। मैं जा रहा हूँ अपने रूम पे। अच्छा तुझे दिल में पुकारा। फाइनली मैं आगे जहाँ से रनिंग स्टार्ट करता हूँ वो पॉइंट पे मैं बढ़ूँगा धीरे धीरे अपने रूम की ओर बढ़ रहा हूँ। अच्छा तुझे दिल में पुकारा। मैं आगे बढ़ रहा हूँ। टाइम की बात करें तो 6:24। और सही टाइम पे मैं आया हूँ रूम पे। जा रहा हूँ। फाइनली मैं आ गया रूम पे। टाइम की बात करें तो 6:25 हो रहा है। और बेस्ट अकेडमी से आ गया था, लगता है नमनीति के साथ है, वो भी आएगा। तो बर्तन तो पहले सफाई कर लेते हैं। पहले तो रूम की सफाई करते फिर बर्तन धोएंगे। बर्तन धोने के बाद खाना पीना बना के और सब 9 बजे जाएंगे लाइब्रेरी। ठीक, मैं अब जा रहा हूँ। बर्तन पर पहले निकाल देता हूँ। निकालने के बाद फिर रूम की सफाई करूँगा। फाइनली मैं रनिंग करके आ गया अपने रूम पे। टाइम तो दिखा ही दिया था कितना बड़ा था, 6:26। मैं अब जल्दी से सफाई वफाई करता हूँ रूम का। ठीक, लिखा था अपने रूम का रहस्य। ये मेरे रूम की अवस्था, सब चीज चाहे था एकदम। ये मेरे आज रूम की अवस्था। जल्दी से ठीक ठाक करूँगा। पानी भी ख़त्म है और पैसा भी ख़त्म है। फिर पानी चलाना पड़ेगा। पानी चला के तो कौन सी ऊपर दिखाता हूँ, देख लीजिए। ये रही पंखा। अब मैं जल्दी से वापस कर लेता हूँ अपने रूम का। वो साथ कंगन लेके रहना। अब मैं बंद कर रहा हूँ अपना वीडियो। मैं जा रहा हूँ बर्तन धोने के लिए। अभी टाइम हो रहा है 8:08। और चावल दाल सब्जी बना लिए। अब रोटी में उठाऊँगा।
धोते में से पहले मैं ला लेता हूँ। फिर नॉलेज चाहेंगे ITI भी। फाइनली मैं जा रहा हूँ लाइब्रेरी। टाइम हो रहा है 8 बज के। फाइनली मैं जा रहा हूँ नहाने के लिए। अभी टाइम रहा 8:23। खाना पीना भी हमने दाल भात सब्जी बना दी और फिर आएगा तो रोटी बनाएंगे। मैं जा रहा हूँ नहाने के लिए। जल्दी से ला के आ जाएंगे सर 9 बजे लाइब्रेरी। वो ITI फील्ड ही नहीं की लाइब्रेरी। मैं जा रहा हूँ नहाने के लिए। फाइनली मैं जा रहा हूँ लाइब्रेरी। टाइम की बात करें तो लमसम 10:46। बहुत ज़्यादा लेट। टाइम 10:46 हो रहा है। मैं जा रहा हूँ लाइब्रेरी। आज बहुत ज़्यादा लेट हो गया लमसम। जा रहा हूँ लाइब्रेरी। सीट मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये भी पता नहीं। फाइनली मैं जा रहा हूँ ITI लाइब्रेरी। टाइम की बात करें तो अभी हो रहा 10:53 है। आज मेरा सीट भी कोई रिजर्व कर लिया होगा। जा रहा इतना लेट के तो सीट फिर मिलेगा जो मेरा सीट और मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये भी पता नहीं। फिर मैं जा रहा हूँ लाइब्रेरी। टाइम भी बहुत ज़्यादा हो गया। आगे लैब ITI के ग्राउंड। फाइनली मैं आ गया लाइब्रेरी। चलो प्रवेश करूँगा। फाइनली मैं आ गया लाइब्रेरी। पहले मैं अपने लाइब्रेरी से निकल रहा हूँ। टाइम हो रहा 4:49। निकल के लाइब्रेरी से लाइब्रेरी ओवर हो गई। मैं जाऊँ अटेंडेंस बनाऊँगा फिर मैं जाऊँगा अपने रूम पे। फाइनली मैं जा रहा हूँ अपने रूम पे। लाइब्रेरी ओवर हो गया मेरा। ये रही ITI के ग्राउंड। ये फाइनली मैं जा रहा हूँ लाइब्रेरी से अपने रूम पे। टाइम तो लमसम 4-5 बज रहा है। लमसम 5 बज गया। वहाँ 5 बज के 1 मिनट तक नहीं हो रहा था। तो मैं जा रहा हूँ आज बिहार SSC जो सिलेक्ट होते हैं ना वो भी वहीं पे ड्यूटी कर रहे थे। उन सेलेक्टर से मिले थे आज। वो यहाँ पे आके कुछ बता रहे थे जो जहाँ पे जाते हैं ना करने के लिए वहाँ पर लोग का ड्यूटी था। तो वही कुछ बोल रहे थे। हम लोग वैसे तैयारी किए थे। तो लोग जा रहे हैं आज अपने रूम पे। मैं अब जा रहा हूँ अपने रूम पे। लाइब्रेरी तो ओवर हो गया मेरा। आज तो 28 दिसंबर। आज से कुछ देर पहले काम थोड़ा सा ये शर्माने और मारने वाला काम तो स्टार्ट करके ज़ोर से बोलने के लिए जो कि इसमें सही से रिकॉर्ड नहीं होता है। हम जो बोलते हैं
वो धीमे बोलते हैं तो धीमे रिकॉर्ड होगा ना। अब हम जा रहे हैं अपने रूम पे। रूम पे पहुंचने वाला हूँ। ये रहे मेरी रूम, मेरा रूम। फाइनली मैं आ गया रूम में अपने। टाइम की बात करें तो 5:09। अपना बैग करता हूँ शायद। ये रहे मेरे रूम की अवस्था। जल्दी से खाना पीना खाऊंगा। उसके क्या करेंगे, क्या कुछ और करेंगे इसमें। चलो मैं अब जल्दी से खाना खाता हूँ। पानी वानी तो खत्म है नहीं। फाइनली भी टाइम की बात करें तो हो रहा है टाइम 12:08। मैं अब जाऊँगा सोने के लिए। अब मैं सो जाऊँगा। ध्यान वान तो मैंने कर लिया। थोड़ा सा यूट्यूब पे आ गया, तो यूट्यूब का सेटिंग वूटिंग कर रहे थे, दूसरे में बहुत ज़्यादा लेट लग गया। तो लाइब्रेरी से आने के बाद मैंने तो आज कुछ पढ़े नहीं। खाना पीना था, खाना पीना खा के यूट्यूब पे आ गया था, ठीक है ना। यूट्यूब पे आने के बाद मैं कुछ तो कुछ किया नहीं। मैं अब जाऊँगा सोने के लिए। आज बने था 28 दिसंबर। तो आज हम गए थे लाइब्रेरी। लाइब्रेरी में गए थे। लाइब्रेरी में वहाँ पे पढ़ा किए थे। फिर लास्ट टाइम निकलने वक्त वहाँ का जो है क्लर्क लोग, श्रम संसाधन विभाग का, वहीं पे लाइब्रेरी, तो वहीं पे हम लोग वहाँ के वही लोग बता रहे थे कि हम लोग बी आर चसी के थ्रू हम भी सेलेक्ट हुए हैं। वो बोल रहा था अपना कि 2014 में वैकेंसी से हम लोग सेलेक्ट हुए थे और 21 में आके ज्वाइन किया यहीं पे। वही आके कुछ बोल रहा था, बाबू तुमको कुछ दिक्कत होगा तो बोलना, हम भी मदद कर देंगे। हम भी SSCS के थ्रू से सेलेक्ट होकर यहाँ पे आए, तो ये सब अच्छा लगता है वहाँ पे। चलो ठीक है, उसके लिए इतना ही था। लाइब्रेरी गए थे। लाइब्रेरी से आने के बाद पढ़ाई नहीं किया, लेकिन कल कोशिश करेगा कि आपसे 5 वीडियो देखने का प्रिंस सर का क्लास का। ठीक है, पहले मैं जा रहा हूँ सोने के लिए। टाइम हो गया 12:09। मैं जा रहा हूँ सोने के लिए।